हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सरकारी नौकरी जा राधे कृष्णा। नमस्कार साथियों, कैसे आप सभी। तो देखिए, डीएसएसबी टाइपिंग के ऊपर आप वीडियो लेके आया हूँ। कल जनरल इंस्ट्रक्शन की नोटिस आया था डीएसएसबी का। तो आपके दो नोटिस आए थे, एक आपका ब्लाइंड पर्सन का था और एक आपका जनरल कैंडिडेट्स है, आपके नॉर्मल कैंडिडेट्स सबके लिए था। तो देखिए, 30 मिनट की थी जो टाइपिंग, वो आपके जो आपके विजुअल कैंडिडेट्स है ब्लाइंड पर्सन उनके लिए है। 30 मिनट में उनको टाइप करना है। जो आप जनरल कैंडिडेट है उनके लिए 10 मिनट है। तो इस पॉइंट को क्लियर करें। दूसरा, इस वीडियो में आपको इन्फॉर्मेशन लेकर आए कितनी गलती माफ़ है, एरर काउंट कैसे किए जाएंगे, कैसे आपकी स्पीड निकाली जाएगी वहाँ पर। आरटीआई का रिप्लाई है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और जितना हो सके वीडियो को शेयर ज़रूर करें। यदि चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो देखिए, आपका विजुअल इम्पेयर्ड वीआई कैंडिडेट्स है उनके लिए था। पोस्ट डेट टाइपिंग का डेट है जो आपकी बहुत जल्द आ जाएगी। देखिए, मोस्ट इम्पोर्टेंट जो थे पॉइंट वो देखते हैं। देखिए, ये रहा आपका 30 मिनट आपकी ब्लाइंड पर्सन है उनके लिए है। 30 मिनट हिंदी एंड 25 मिनट इन इंग्लिश। इनकी स्पीड एडजस्ट कर ली जाएगी। स्टार्ट टाइपिंग आपको अनाउंसमेंट किया जाएगा, स्टार्ट टाइपिंग, उसके बाद स्टॉप टाइपिंग रहेगी। सबके नोटपैड में आपका टाइपिंग की जाएगी। आपको नोटपैड में टाइपिंग करनी है। एक पेज दिया जाएगा आपको, वो टाइप करना आपको। यदि आप कंप्लीट पेज टाइप कर देते हो 10 मिनट से पहले, तो आप स्टार्टिंग से दोबारा टैब यूज करके आप अपना पैसेज दोबारा टाइप कर सकते हो। पैसेज स्टार्ट करने से पहले आपको टैब यूज करना है। टैब बटन है वो यूज़ करना है आपको। टाइपिंग स्टार्ट करने से पहले हर पैराग्राफ से पहले आपको टैब यूज़ करना है। जैसे स्टॉप सिग्नल मिलेगा आपको टाइपिंग नहीं करनी है। उसके बाद ये आपका नॉर्मल कैंडिडेट्स है उनके लिए है। जनरल इंस्ट्रक्शन है ये भी। देखिए, आपको कीबोर्ड वहाँ पर प्रोवाइड किया जाएगा, आप अपना कीबोर्ड लेके नहीं जा सकते, ना ही कुछ कोई भी इंस्ट्रूमेंट आप वहाँ के लेके जा सकते। पेन पेंसिल आपको कुछ नहीं लेके जाना। जिनकी भी टाइपिंग है आपकी 10 मिनट की रहेगी। 10 मिनट का रहेगा आपका। और देखिए आगे, कोई अरेंजमेंट नहीं रहेगा आपका कीपिंग एनी आर्टिकल्स या आइटम्स। तो कोई भी अपना सामान ना लेके जाए वहाँ पर। तो चलिए अब देखते हैं एरर कैसे काउंट किए जाएंगे आपके। इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन जनरल इंस्ट्रक्शन की कल वीडियो अपलोड कर दी थी। यदि आपने अभी तक नहीं देखी है तो आप देख सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो देखिए, ये आरटीआई का रिप्लाई है, एक भाई ने शेयर किया। भाई का बहुत बहुत धन्यवाद इन्फॉर्मेशन शेयर करने के लिए। तो देखिए, नेट स्पीड आपकी कैसे निकलेगी उसको देखते हैं। तो देखिए, पेनल्टी फॉर एरर पीई GWR का ग्रॉस वर्ड, 2 वर्ड्स विल बी डिडक्टेड फ्रॉम एवरी सिंगल मिस्टेक। यदि आपकी एक गलती होती है तो आपके 2 वर्ड काट दिए जाएंगे, मतलब आपके 10 स्ट्रोक आपके माइनस कर दिए जाएंगे। चलिए इसको कंप्लीट देखते हैं इन्फॉर्मेशन। देखिए, मान लीजिए आप 10 मिनट में 2000 स्ट्रोक लिखते हो और आपकी 5 गलती होती है, 5 एरर है आपके। तो देखिए, आपके 5 एरर है तो आपके 10 वर्ड, 10 वर्ड आपके काट लिए जाएंगे। देखिए, वर्ड कैसे निकालने हैं आपको पहले ही मैंने बता दिया था, फिर दोबारा बता रहा हूँ आपको। जैसे 2000 स्ट्रोक लिखे आपने तो उसको 5 से डिवाइड कर देना आपको, तो आपके 400 वर्ड आ जाएंगे। एक वर्ड आपका 5 स्ट्रोक का है तो एक गलती पे आपके 10 स्ट्रोक कट रहे हैं।
तो आपके 5 गलती पे 50, मतलब आपके 50 स्ट्रोक माइनस हो जाएंगे। तो आपके 10 वर्ड माइनस कर दिए जाएंगे, तो आपके 39 की स्पीड आ जाएगी आपकी। इसको -10 करेंगे आप, 390 डिवाइड बाई 10, तो आपकी 39 की स्पीड रहेगी। तो इस प्रकार से आपकी 39 की स्पीड हो जाएगी। यदि आपको अभी भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में या फिर व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हो। देखिए कितनी एरर माफ़ है उसको लेकर। जो इन्फॉर्मेशन मिली है कि आपकी कितनी भी गलतियां माफ़ नहीं है, कोई माफ़ नहीं है आपका। यदि आप एक भी एरर करते हो तो वो भी काउंट किया जाएगा। तो अपने एरर कम से कम करें। एक एरर के आपके 2 वर्ड काट लिए जाएंगे, मतलब आपके 10 स्ट्रोक काट लिए जाएंगे। तो ज़्यादा से ज़्यादा टाइप करें, कम से कम गलतियां करें। ज़्यादा मुश्किल नहीं है, बहुत आसान है, आराम से आप क्वालिफाई कर सकते हो। तो इस वीडियो में ये इन्फॉर्मेशन थी जो आपसे शेयर करनी थी। आपका कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में या फिर हमें व्हाट्सएप कर सकते हो। चैनल पर न तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो को नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे, और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब के लिए थैंक यू।